अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो ये एक ट्रक आ गया, इसका जो है ना बल्ब का मसला है। इसके जो बल्ब होता है ना, जो वो ख़राब हो गई है बल्ब इसकी, वो चेंज करेंगे अभी। बल्ब का मतलब जो हवा लगाने वाली टूटी होती है ना, ये वाली अभी आपको मैं दिखाता हूँ। ये जो सामने हवा लगाने वाली टूटी है ना, ये ख़राब हो गई, ये चेंज करेंगे इसकी। तो चलिए चलते हैं दूसरी साइड पे, देखते हैं उस्ताद अजमल क्या कर रहे हैं। अभी भाई सऊदी अरब में जो है ना गर्मी स्टार्ट हो गई है, गर्मी का मौसम आ गया अभी। तो आगे रमज़ान आने वाला है और गर्मी भी स्टार्ट हो गई है। ब्रदर हाँ, ये वाली बल्ब है। तो नोज़ल डाल के देखिए, जो जिसको बल्ब बोलते हैं, इसका जो काम है ना फिर भी बढ़ गया, क्योंकि इसका टायर भी पंचर था। तो और अभी इसको पंचर लगाएंगे। नोज़ल डालने के बाद भी काम नहीं बना। ये लगा हुआ था इसके अंदर, ये चेक करें आप। अभी हो गए जी ये बिल्कुल रेडी, बस इसको भी फिट करना है। इसका पंचर वंचर लग गया। नहीं यार, कोई तंग नहीं। वाह ब्रदर वाह। नहीं, मेरे को तो नहीं बोलो नहीं होने। इधर से टायर फटा हुआ, अभी स्पेयर लगाएगा इसको। ठीक हो, ये वाला टायर लगाएंगे, वो वाला टायर है जो फट गया, उसका तो काम हो गया। तो अभी लेके जा रहे हैं ये वाला टायर, ये लगाएंगे उसकी जगह। अभी वो जो सामने टायर है, वो ये वाला टायर निकाल कर वो वाला टायर इसके ऊपर लगा देंगे। ये वाला रिम जो है ना, ये इसके ऊपर से टायर उतार देंगे और वो सामने वाला टायर जो है वो इसके ऊपर लगा देंगे। तो वीडियो को पूरा देखें। ਅੱਜ 1 ਮਿੰਟ ਤੇ 25 ਸਕਿੰਟ ਲੱਗ ਗਏ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਕੱਲ 1 ਮਿੰਟ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਖੋਲ ਛੜਾ ਹੈ।
क्या फिर भी अच्छा है। ये देख, अच्छा इधर है देख ना? मेरे वाला, चेक कर, हैं? चेक कर मेरे वाला देख। हाँ क्लियर है 4K है मियाँ मियाँ। अब देखो मेरा वाला इतना अच्छा नहीं है। देखता हूँ मैं, लगाओ करो तो सही। वही, साला सही है यार, ये बंदूक 4K मोबाइल आ रहे है हैं यार। नॉर्मल, बहुत फर्क है ना, बहुत फर्क है। सही है यार, बंदूक तुम्हारा मोबाइल। तुम्हारा वीडियो कितना अच्छा आता है 4K वीडियो, और मेरा 3FD है ना। हाँ सही बात है यार, बंदूक 4K ਜਿਹੜੇ ਅੰਦਰ ਪਏ ਨੇ ਉਹਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰਾਏ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ, ਉਹ ਦੂਸਰੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ, ਅਜੇ गुस्सा ना करो। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਯਾਰ, ਬ੍ਰਦਰ ਯਾਰ, ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਦੀ ਨਾ ਬ੍ਰਦਰ ਯਾਰ ਕੋਈ। इसको है पे टायर तो पलचरी आता सा बाल